الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت کے آج کے لیکچر میں ہمارا جو ٹینتھ قرآن کیئر ہے، انشاءاللہ تعالی ہم اسے جو ہے مزید ڈسکس کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور اس ایئر کی جس نام سے قرآن کی اور جو ہے وہ ہم جانتے ہیں، وہ ہے عام الحزن اور دا ایئر آف گریف، دا ایئر آف سیڈنس. اور اسے اس کا نام اس لیے بھی دیا ہوا ہے کہ پے در پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جو سب سے بڑا سپورٹ سسٹم تھا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کی صورت میں، وہ جو ہے ختم ہو گیا. اسی طرح سے باہر کی دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز چچا ابو طالب، جو ہاشم کلان کے ہیڈ بھی تھے، ان کے انتقال کی وجہ سے بھی ایک بہت بڑا سپورٹ ختم ہو گیا تھا. پھر ہم نے طائف کے سفر کی کچھ تفصیلات پڑھیں. آج اسی سال کی کچھ خصوصیات اور سامنے رکھنی ہے آپ کے. اور اس سال جو ہے ہم یثرب بھی جو ہے وہ اسی سال انٹروڈیوس ہوگا اب ان شاء اللہ تعالیٰ سیرت میں. اس سے پہلے بھی یثرب کا ذکر ایک دو مواقع پر ہوا ہے. اسپیشلی سب سے پہلا یثرب کا ذکر ہم سنتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گرینڈ دادا کے جو والد ہاشم جو ہیں، ان کی جو وائف ہے سلمہ، شی کمز فرام یثرب. تو اس وقت ہم نے یثرب کا ذکر سنا. اس کے بعد جو ہے یثرب کا ذکر آیا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امی کے ساتھ جاتے ہیں اپنے بچپن میں چھٹیاں گزارنے، اور بہت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جسے کہیں گے خوبصورت یادیں جڑی ہوئی تھیں اس جرنی سے. اور یہ اسی جرنی کا واقعہ ہے کہ جب یہ لوگ واپس لوٹ رہے تھے تو حضرت آمنہ کا جو ہے وہ انتقال ہو گیا. اب انشاءاللہ یثرب جو ہے وہ اپنی صرف ایک ریفرنس کے طور پر نہیں، بلکہ اب یثرب کا ذکر جو ہے وہ بہت زیادہ ہماری سیرت میں جو ہے وہ آنے والا ہے. اس سے پہلے کہ ہم یثرب پر جائیں، کچھ اور دو واقعات ہیں قرآن کے اور ٹینتھ کے، یا عام الحزن کے یا ایئر آف گریف کے. جیسا کہ ہم نے طائف کے تعلق سے پڑھا تھا، اسی طرح سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت طلحہ جو حضرت ابوبکر صدیق کے کزن ہیں، ان دونوں کے ساتھ بھی جو ہے ایک واقعہ جو ہے وہ پیش آیا. ابو بکر اور طلحہ، یہ لوگ کون سے کلین کو بلونگ کرتے ہیں؟ ہاں، تیم. ویری گڈ، جزاک اللہ. تو یہ تیم کو بلونگ کرتے ہیں، تیم ہی ہیں. پر جہاں تک ابو بکر صدیق کا تعلق ہے، ابو بکر صدیق تیم کے محلے میں نہیں رہتے تھے، بلکہ یہ کسی دوسرے محلے میں رہتے تھے، جمعہ کے محلے میں رہتے تھے. اور ایسا ہوا کہ ابوبکر اور طلحہ ابن عبید اللہ جو ہیں وہ نوفل کون ہے؟ نوفل ابن خویلد حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے بھائی ہیں. سو نوفل جو ہیں وہ بیزار ہیں اسلام سے، لیکن نوفل کے بیٹے ہیں اسود ابن نوفل. اسود ابن نوفل جو ہیں وہ بہت کین ہیں اسلام کے بارے میں جاننے کے لیے، اسلام کو سمجھنے کے لیے. اور وہ اکثر حضرت ابوبکر صدیق اور طلحہ ابن عبیداللہ سے جو ہے سلسلے میں ملاقاتیں کرتے ہیں. اب جب نوفل کو پتا چلا کہ میرا بیٹا، خود نوفل جو ہیں وہ بالکل بھی سمپیتھیٹک نہیں تھے، اور نہ ہی ان کی جسے آپ کہیں گے کہ بیزار تھے وہ اسلام سے،
तो उन्हें ये बात बहुत बुरी लगी कि मेरा बेटा जो है वो इस्लाम की तरफ पेशरफ कर रहा है या मेरा बेटा इस्लाम में इंटरेस्टेड है। और जब उन्हें ये पता चला कि इस तहरीक के पीछे कहीं अबू बकर सिद्दीक और तलहा इब्न बैदुल्ला का हाथ है, तो वो पहुंच गए। और अस्वद इब्ने खुवैलिद ने जो है फिर दोनों की बहुत पिटाई की, अबू बकर सिद्दीक की और तलहा इब्न बैदुल्ला की, यानी लिटरली इतना मारा है कि उन्हें जख्मी कर दिया, यानी खून वगैरह बहने लगा, तशद्दुद वायलेंस पे जो है वो उतर आए। देखिए, हम पूरी जो सीरत देख रहे हैं उसमें हम देखते हैं कि सिर्फ जो डाउन ट्रॉडन या स्लेव के तबके से थे उन्हें जो है वो वायलेंट तशद्दुद का जो है वो शिकार बनना पड़ा है। अदरवाइज जो पावरफुल क्लैंस या पावरफुल घरानों से थे उन पर लोग हाथ नहीं उठाते थे जनरली, इवन इन द मेक्कन पीरियड। लेकिन अब नौबत यहाँ आ गई कि हजरत अबू बकर सिद्दीक और तलहा इब्न उबैदुल्ला, जो बहुत ही अपने अपने सोसाइटी के अशराफ में इनका शुमार होता है, इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, अब इन तक भी ऐसा हो गया है कि वायलेंस जो है वो उन पर किया जा रहा है। अब इससे भी जो ज्यादा परेशान कुन बात थी वो ये कि जो जिस मोहल्ले में वो रह रहे थे, वो मोहल्ले वाले जो हैं या कुरैश इन जनरल जो है वो इनकी मदद के लिए नहीं आए। वरना इनके यहाँ जो ट्राइबल लॉज हैं, जो उनके मुरव्वा का कानून था या उनके कवानीन के जो बहुत सारे जिसे आप कहेंगे कि की वैल्यूज थी, उसके तहत ये इनका एक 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 पैक्ट है कि जिसमें हर एक की हिफाजत की जो है वो जमानत दी जाती थी। लेकिन लोगों ने जो है अब हजरत अबू बकर सिद्दीक और तलहा इब्ने उबैदुल्ला को बचाने की भी कोशिश नहीं की। इस बात से अबू बकर सिद्दीक जो है वो बहुत ज्यादा अफसरदा हुए और उन्होंने ये फैसला कर लिया कि अब जो है मैं मक्का में नहीं रहूंगा। और उन्होंने भी जो है एबिसिनिया की तरफ जो है कूच करने की या माइग्रेट होने की जो है वो का इरादा किया। और वो निकल भी पड़े, वो कोस्टल एरिया के करीब पहुंच भी गए थे कि उनकी मुलाकात जो है अबू दुजन्ना से हुई। अबू दुजन्ना जो है अबू बकर सिद्दीक को से वाकिफ थे कि ये कितने कितने इम्पोर्टेंट और शरीफ जो है वो इंसान है। अबू दुजन्ना जो है अबू दुजन्ना इज नॉट अ मुस्लिम, लेकिन उन्होंने अबू बकर से पूछा कि जब उनको इस हाल में देखा कि ये ऐसे हाल में निकले हुए, तो पूछा परेशान भी हुए कि ये आपका क्या हाल हो गया है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक कहते हैं कि हाँ, मेरे लोगों ने जो है मेरे साथ बहुत बदसलूकी की है और अब जो है मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत जो है उसके लिए मैं अल्लाह की जमीन बहुत जो है वसी है, तो मैं निकल गया हूँ। अबू दुजन्ना ने ये देखा तो अबू दुजन्ना ये कहते हैं, अबू दुजन्ना इज नॉट अ मुस्लिम, ओके, बट अबू दुजन्ना ये कहते हैं कि अगर आप जैसे लोग सोसाइटी में ना हो तो वो सोसाइटी जो है वो स्टेबल नहीं रह सकेगी। आप लोग तो इस सोसाइटी को जैसे जैसा कहेंगे कि उसको उसको जिंदा रखने वालों में से हैं। आप तो वो हैं कि आप अपनी क्लान की एक शान है, आप उसका एक जेवर है, और फिर वो बहुत सारी इनकी जो है खसूसियात गिनाते हैं कि आप हमेशा सबके लिए खड़े होने वाले हैं, आप जो है जो मिस्कीन हैं, जो जो नादार हैं उनकी मदद करने वाले हैं, और आप हमेशा जो है दूसरों के लिए खड़े होने वाले हैं। तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि आप जैसे लोग जो है वो हमारी कम्युनिटी से खारिज हो जाए। और वो किसी तरह से जो है इनको जिससे कहा जाएगा कि उनको मनाते हैं और वापस लेकर आते हैं और अनाउंस करते हैं यहाँ पर कि इनको जो है मैंने प्रोटेक्शन दी है और इनके लिए जो है और आप लोगों को मेरी और ये उनके ट्राइबल लॉज में ये बहुत इम्पोर्टेंट था कि अगर अबू दुजाना जैसा एक बंदा जो है इनकी प्रोटेक्शन लेके खड़ा हुआ है, सो वो लोग इस बात को तस्लीम करेंगे। और फिर इस तरह से जो अबू बकर सिद्दीक वहां रह रहे हैं। अब देखिए, ये वाकया हो या चाहे हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब ताइफ से वापसी देखी तो उसमें हमने मुतैम इब्ने अदी का रोल देखा। ये सब कौन लोग हैं? ये सब जो हैं नॉन मुस्लिम्स हैं, ये काफिर लोग हैं ना, लेकिन ये कितना इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं सीरत में, ये कितना इम्पोर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं उस पूरे फॉर्मेटिव पीरियड में, जो मक्की दौर कहलाता है, जहाँ मुसलमान एक
मल्टीकल्चरल और मल्टी रिलीजियस माशरे में जो है वो रह रहे थे। तो इन सारे वाकयात में हमारे लिए बहुत ज्यादा बड़ा सबक पोशीदा है, और वो ये कि इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता कि जो मुसलमान नहीं है उसके साथ हम दुश्मनी पर आमादा हो जाए। इस्लाम हमें ये आफाकी, इस्लाम एक आफाकी दीन है, इसलिए कि अब ये आखिरी दीन है, इसके बाद कोई नया दीन, कोई कोई नबी जो है वो आने वाला नहीं है। तो इसका मतलब ये कि अब इस्लाम ही है जो एक यूनिवर्सल रिलीजन है, और यूनिवर्सल और आफाकी दीन वो होता है जो अपने अप्रोच में बहुत इंक्लूसिव होता है। ये लोगों को अपने से निकाल कर बाहर नहीं करता, बल्कि वो हर एक के लिए स्पेस क्रिएट करता है, वो हर एक के लिए जो है जिसे आप कहेंगे कि जगह जो है वो बनाता है। और मुसलमान, या जिसे हम कहेंगे कि मुसलमान, हमेशा ऐसे लोग होते हैं जो खैर के लिए खड़े होने वाले होते हैं और खैर फैलाने वाले होते हैं। तो उनकी, उनके अखलाक और उनकी अमली शहादत जो है वो सबसे बड़ी शहादत होती है अपनी सोसाइटी में। और जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक में हम पढ़ते हैं कि हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लम की जो सीरत है वो ऐन कुरान है, यानी आप सल्लम का किरदार जो है वो ऐन कुरान है, चलता फिरता कुरान है। तो गर्ज ये कि मुसलमान जो है वो अपनी माशरत में, अपने बिहेवियर में, अपने सोसाइटल सेटअप में जो है दरअसल एक चलता फिरता कुरान होता है, और उसमें बहुत गुंजाइश होती है दूसरों को इंक्लूड करने की और दूसरों की तकरीम करने की, दूसरों को इज्जत देने की। इसके अलावा एक और चीज जो हमने देखी है ना, ताइफ के सफर में, ताइफ के सफर में हमने जो अद्दस जो था, जो उनका नौकर था, यू नो मत्ता की, मत्ता वो जगह थी, यू नो जहाँ से वो बिलोंग करता था, ये वही जगह है जहाँ से हजरत यूनुस अलैहि सलाम जो है वो आए थे। तो यहाँ पर भी एक मिनट रुके, हमें ये देखना चाहिए कि क्रिश्चियंस के साथ हमारे कितने खूबसूरत ताल्लुकात थे। यानी जो मुसलमानों पर एक सख्त वक्त आया है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि आप जाएं उस क्रिश्चियन किंग के यहाँ, यू नो, और उसके यहाँ जाके आप पनाह लें। फिर ताइफ से वापसी के वक्त भी जो है ये क्रिश्चियन है, यू नो, अद्दस, और वो जब आपसे सल्लम को अंगूर पेश करता है, और दो उतबा इन शैबा ने उसे हुक्म दिया है, लेकिन उसकी जो सारी कॉन्वर्जेशन है, उसके अंदर जो एक प्रेजेंस है, उसके अंदर जो एक अल्लाह रब्बुल आलमीन या खुदा के जानिब लपकने की जो तड़प है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जो कॉमनैलिटी होती है उसको बढ़ा करके बताते हैं। तो ये एक बहुत अहम फीचर है कि हम दूसरों के साथ अपनी जो कॉमनैलिटी है उस पर फोकस करें, ना कि उन चीजों पे जिनके, जिन बातों पे हमारा उनके साथ इख्तलाफ है। अल्लाह ताला हमें भी ये शऊर जो है वो अता करे, ये हिकमत अता करे कि हम अपने दीन की इस अहम हकीकत और इस अहम रियलिटी को जो है वो इंटरनलाइज कर सकें और इसे अपनी जिंदगियों का हिस्सा बना सके। फिर ताइफ से वापस आने के वक्त जो हमने एनकाउंटर विथ जिन देखा था, उसकी भी बहुत सारी इम्प्लीकेशंस हैं, यू नो, सीरत में। उसकी एक बहुत बड़ी इम्प्लीकेशन ये जिन्नों के जो वाकये की है वो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमलन ये सबक दे रहे हैं कि तवक्कुल जो है वो लोगों पर नहीं हो सकता, रिलायंस लोगों पर किया ही नहीं जा सकता। और जब हम अल्लाह पर रिलायंस करते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी मदद जो है वो बहुत ऐसे ज़रायों से और ऐसे तरीकों से करते हैं जिनको हम परसीव भी नहीं कर सकते। आई मीन, जिन्हों की जो शहादत थी, जिन्होंने आके जो बात की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा, यू नो, ही सो कॉन्शियस, इतने रहमदिल और इतनी खूबसूरत सीरत और किरदार और पर्सनालिटी के मालिक हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई दावत नहीं कबूल कर रहा है तो आप सल्लम इंटरनली, यू नो, हमेशा आपसे सिर्फ क्या कहीं मेरी बात कहने में या मेरे जानिब से कोई कमी तो नहीं हो गई है कि लोग जो है ये बात नहीं सुन रहे हैं। सो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शौर होता। तो अल्लाह रब्बु, यानी हम जो ताइफ की दुआ देखते हैं और जो दुआ हमने पढ़ते हैं उसमें हजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कंसर्न सिर्फ यही है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर तू इस बात से राजी है तो मुख्य, यू नो,
व्हाटएवर हर्ट, व्हाटएवर व्हाटएवर यू नो, जो भी मुझे सफर करना पड़ा लाइफ के सफर से, मेरे लिए वो इतना माने नहीं रखता जितनी मेरी यू नो इस बात पे ये बात मेरे लिए अहम है कि वेयर एम आई इन योर आईज, यू नो आपके साथ मेरे ताल्लुक में जो है कोई कमी, कोई ज़ौफ़ या यू नो कोई भी जो है वो वीकनेस नहीं होनी चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलजोई फरमाई है, फरमाया कि देखो वो लोग जिन्हें तुमने डायरेक्टली दावत नहीं भी दी, जिन्होंने सिर्फ कुरान को सुना और उसकी हक्कानियत पर ईमान लिया है, तो एक बहुत बड़ा जिसे हम कहेंगे जरिया था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बाबर कराने का कि रिलायंस जो है वो इंसानों पर नहीं होता, और रिलायंस, द ट्रू रिलायंस कम्स फ्रॉम अल्लाह सुभानहु तआला। और ताइफ जो है वो एक, ऑल्दो हम ये कहते हैं यू नो कि ताइफ की सख्ती, और ताइफ सख्त था, एक बहुत सख्ती वाला दिन था, लेकिन ताइफ जो है इट वाज नॉट अ लॉस, इट वाज अ विन। वो विन इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की सुन्नत रही है कि अल्लाह के सारे नबियों को जो है इन मुखालफतों का और इस किस्म की जो है जिसे हम कहेंगे कि परेशानियों का सामना करना पड़ा है, कि लोगों ने कभी भी जो है बैठे बैठे लोग ईमान को कबूल करने वाले नहीं बने हैं। सो दिस इज अ पार्ट ऑफ दिस जर्नी, यू नो कि जो भी तवासा बिल हक को इख्तियार करेगा उसकी जिंदगी में वो मरहला आकर ही रहेगा कि उसे तवासा बिल सब्र जो है वो उस पर अमल पैरा होना पड़ेगा, ये उसका लाजमी नतीजा है। तो हमारी जीत इसमें नहीं है कि यू नो हमारे ऊपर वो वक्त नहीं आए, हमारी जीत इसमें है कि अगर वो सख्त वक्त आए तो हम उसमें किस तरह से जो है बिहेव करते हैं, और हम उसमें किस तरह से जो है अपने अमल से और अपनी सोच से जो है मजबूती का और ईमान की मजबूती का मुजाहरा करते हैं। अभी देखिए, जब हमने ये ताइफ से वापसी पे, जहां तक जिनों और एक अन जो नॉन ह्यूमन जिसे आप कहेंगे यू नो कंट्रीब्यूशन देख रहे हैं, वहीं पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है अलग अलग कबाइल से जो है वो लोग आ रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ नाम है जो मैं चाहूंगी कि दोबारा से उनका एक इयादा हो जाए। इसके लिए अगर सपोज अगर ये हमारा मैप है, ये है हमारा पोर्ट ऑफ जिद्दा, यहाँ से कुछ दूरी पर है मक्का, और यहाँ से जो है और दूरी पर अगर हम जाएं तो वो जो है हमारा मदीना है, यसरिब जिसे अभी हम कह रहे हैं यसरिब। अब ये मक्का और यसरिब जो है ये जो कोस्टल एरिया है, ये ट्रेड जर्नी के लिए जो है भी इम्पोर्टेंट था, बिकॉज अगर आप यमन से सीरिया जा रहे हैं, आपका यमन और यहाँ पर आपका सीरिया है, तो ये रूट जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। लेकिन जितना इम्पोर्टेंट यहाँ ये रूट है, उतना ही जो है यहाँ पर बहुत सारे हाईवे रॉबर्स भी हुआ करते हैं। सो ये हाईवे रॉबर्स, यानी इनके यहाँ पे जो लोग हैं इनका पेशा ही ये है हाईवे रॉबरीज है, यानी ये लूट मार करके या किसी तरह से टैक्सेस वसूल करके जो ही जो है वो कैरवेंस को पास होने जो है वो देते हैं इधर से उधर। तो एक अहम जिसे हम कहेंगे कि मदीना के करीब इस हाईवे पर जो यहाँ पर एक कबीला है जिसे कहते हैं गफार। अब आप समझ गए होंगे मैं किन की बात करने जा रही हूँ। गफार से जो हमारे यहाँ आते हैं वो है अबू जर गफारी, क्योंकि वो गफार से ताल्लुक रखते हैं इसीलिए इनको अबू जर गफारी कहा जाता है। अबू जर गफारी जो है इनके भाई आए थे उन्हें इस मक्का में और हज या उमरा के लिए, और उन्होंने ये सारी हलचल देखी थी। अब अबू जर गफारी जो है वो एक बहुत ही, उनकी जो पर्सनालिटी हम सीरत में अगर उनके बारे में पढ़ें तो हमें पता चलता है कि एक बहुत ही अलग शख्सियत है ये, यानी खुदा परस्ती, स्पिरिचुअलिटी जो है वो की तरफ बहुत झुकाव है, बहुत ज्यादा रुझान है अबू जर गफारी का। सो अबू जर गफारी जो है उन्हें पता इसलिए चला कि ये ओल्डो हाईवे रॉबर्स थे लेकिन ये शिर्क से बेजार रहते थे, और इनके अंदर दीन हनीफ की जानिब जो है बहुत ज्यादा अट्रैक्शन थी, दीन हनीफ या दीन इब्राहिमी जो है उसको बहुत पसंद करते थे। उनके भाई हुमैस जो है जब ये वापस लौट के गए हैं गफ्फार, तो उन्होंने अपने भाई के सामने जिक्र किया कि देखो ऐसे ऐसे कोई उठा
में, और वो ये दावा कर रहे हैं कि वो अल्लाह के नबी हैं और वो एक अल्लाह पर ईमान लाने की दावत देते हैं, तौहीद, रिसालत और आखरत। तो अबू ज़र गफ़ारी जो है फौरन निकल के भागे, जैसे प्यासा कुएं की जानिब लपकता है, बिल्कुल इसी तरह उनका हाल था। और ये आते हैं मक्का और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों जो है आप सल्लम की दावत सुनते हैं और उसे कबूल करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि, आई मीन आप इससे अंदाजा लगाएं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बदर गफ़ारी से पूछते हैं कि आप किस क्लैन को बिलोंग करते हैं, किस ट्राइब से हैं आप, तो बताते हैं कि मैं गफ़ार से हूँ। तो आप सल्लम को बेइंतहा हैरत होती है और आप सल्लम इस पे ये कमेंट करते हैं कि बेशक अल्लाह जिसे हिदायत देना चाहे, यानी इट वाज हाईली इम्पॉसिबल दैट समबडी फ्रॉम गफ़ार यू नो वुड हैव दीस काइंड ऑफ इंक्लिनेशन एंड वुड कम यू नो टू द कॉन्सेप्ट ऑफ तौहीद, रिसालत एंड आखिरत, या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर जो है वो लबैक कहेंगे। तो ये जो है हमें हमें मिलता है हजरत अबू बकर गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु की जो है का जो किरदार है उससे। एक दूसरे शख्स है ना तुफ़ैल, तुफ़ैल जो है वो दौस से ताल्लुक अच्छा। अच्छा यहाँ पर ये मैं चाहूंगी कि आप थोड़ा सी जो है वो ध्यान दें, जिस तरह ये मक्का है, मक्का से लगकर एक बहुत बड़ा कबीला है, ये है हवाजीन। इनकी कुछ डिटेल्स मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। और हवाजीन के ऊपर जो है, यहाँ तक कि मदीना से भी ऊपर चला जाता है, वो है गतफान, जिसे हम कहेंगे गतफान। अब मैं हवाजीन और गतफान की जो है कुछ डिटेल्स आपके सामने रखना, आपको इनकी पोजीशन समझ में आ गई। ये बिल्कुल मक्का और मदीना के से बिल्कुल लगे हुए, इन द सेंस उनके करीब है। हवाजीन जो है वो जस्ट नेक्स्ट टू मक्का है, जबकि गतफान जो है वो थोड़ा नॉर्थ में है। अब इनके बारे में इसलिए डिस्कस करना है कि हवाजीन और गतफान जो है वो बहुत ज्यादा आएंगे हमारी सीरत में, और जब भी बहुत सारी जंगें, बहुत सारे गजबात और सराय के बारे में हम पढ़ेंगे तो इनका नाम आएगा। जैसे कुरैश एक ट्राइब है, वैसे हवाजीन भी जो है एक ट्राइब है। जिस तरह से कुरैश की ट्राइब में बहुत सारे क्लान हैं, इसी तरह हवाजीन में भी बहुत सारे क्लान हैं। ठीक है, तो हवाजीन में जो है कुछ क्लान जो है उसमें एक है सुलैन, दूसरे हैं आमिर क्लान, तीसरे हैं साद इब्ने बकर। ये साद इब्ने बकर क्लान, इनका जिक्र हमने कब सुना है? आप किसी को आइडेंटिफाई कर सकते हैं साद इब्ने बकर से? किनाना और सकीफ, सकफी जो है, सकीफ कौन है? ताइफ वाले, वो भी दरअसल हवाजीन ही की एक, जिसे आप कहेंगे के क्लान है। तो ये कुछ पांच जिन्हें हम देखते हैं क्लान हैं जो हवाजीन में हैं। अब ये बहुत बड़ा किरदार अदा करेंगे सीरत में, बहुत सारी जंगों में, बहुत सारे पैक्ट में जो है इनकी बहुत ज्यादा, जिसे आप कहेंगे कि इंटरफेरेंस रहेगी। तो ये कुछ नाम से हमें, हाँ, साद इब्ने बकर से हलीमा दाई थी, हलीमा दाई जो है वो यहाँ से आई, शी बिलोंग टू साद इब्ने बकर। ठीक, और तो ये कुछ नाम, सकीफ कौन है? ताइफ वाले, इनका भी जिक्र आपने पढ़ लिया है। और मजीद इनकी और तफसीलात हम देखेंगे। इसी तरह हवाजीन के बाद जो है गतफान है, गतफान भी क्या है? दरअसल एक ट्राइब है ना, गतफान भी एक ट्राइब है, और इनके अंदर भी जो है बहुत सारे अलग अलग क्लैंस हैं। सो गतफान जो है ट्राइब, इनके अंदर कौन कौन से क्लान हैं? इनके अंदर जो है वो है मुहारिब, फिर है अश्जा, आइन है अश्जा, फिर है सलबान, देन यू हैव फजारा, मुर्रा। तो ये जो है, जिस तरह से कुरैश एक ट्राइब है, इसी तरह गतफान भी एक ट्राइब है, और ये सारे क्लैंस हैं।
अशजार, तलबान, फजारा, मुर्रा, गतफान के. अब गतफानी भी जो है बहुत उथल पुथल मचाते हैं हमेशा सीरत में, इसलिए थोड़ा इनके नाम से हम जो है वो फेमिलियर हो जाएं. तो बस यही वजह थी कि इनको फेमिलियराइज कराना था. हाँ, जिस तरह से मैंने आपको अबू जर गफारी के बारे में बताया, एक दूसरी शख्सियत है और वो है तुफाइल. तुफाइल जो है वो दौ से को बिलोंग करते हैं. तो अगर मुझे आपको बताना पड़े मैप में कि तुफैल कहाँ से है, दौस, ये दौस से, दौस को बिलोंग करते हैं, दौस, दौसी इनको कहा जाता है. तो अगर ये हमारा सपोज अगर मक्का है और यहाँ पे आपका क्या था, हवाजीन था, ये मक्का है, ये आपका यथरिब है और यहाँ पे आपका गतफान था. तो दौस जो है वो दरअसल इसके नीचे आता है, हवाजीन के नीचे कहीं यहाँ है दौस. और तुफैल जो है वो दौस को बिलोंग करते हैं. और तुफैल इब्ने अम्र जो है, ही इज अ पोएट, ही इज कमिंग फ्रॉम दौस. और जैसे ही ये दाखिल होते हैं उन्हें खबरदार कर दिया जाता है कि आप जब जाएं तो इनकी बात बिल्कुल ना सुने, ये जादूगर हैं, ये साहिर हैं, ये इनकी बात सुनते ही जो है लोग इनके घर विदा हो जाते हैं. तो तुफैल लिटरली कहते हैं कि मैंने अपना कान बंद रखा और अचानक जो है हरम में वो उन्होंने देखा आपसे सल्लम को कि वो पढ़ रहे हैं, तो उन्हें ख्याल आया कि मैं कोई बच्चा थोड़ी ना हूँ कि मैं ही किसी की बात सुन के उसके बाद मैं अपनी अकल रखता हूँ, एंड आई कैन डिसाइड फॉर माई सेल्फ, लेट मी एट लीस्ट हियर व्हाट ही हैज टू से. और जब उन्होंने सुना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कलमात और आपसे सल्लम की दावत को, तो वो फौरन ईमान ले आए. और इनके बारे में आता है कि ये बहुत इंसिस्ट कर रहे थे आफ्टर सम टाइम कि ही वांट्स टू बी इन मक्का, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चाहे वो तुफैल हो चाहे वो अबू जर गफारी हो, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक को एनकरेज किया कि यू गो बैक टू योर फैमिली, यू गो बैक टू योर पीपल, यू गो बैक टू योर क्लैन. तो ऐसे नहीं था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों की जज्बात का, उनकी इमोशंस का बहुत ज्यादा जो है वो पास रखा करते थे, बहुत ज्यादा ख्याल रखा करते थे. जिस तरह से पौधे जो है वो उनकी अपनी एक मिट्टी होती है, जहाँ वो फलते फूलते हैं, उन्हें अगर आप उनको एक जगह से उखाड़ के दूसरी जगह लगाना चाहें तो वो एक जैसे आप कहेंगे कि नाजुक मरहला होता है, इसी तरह इंसान होते हैं कि स्पेशली आज की हमारी दुनिया में तो हम बहुत ज्यादा इंडिविजुअलिस्टिक हो गए हैं और बहुत ज्यादा हमारे यहाँ आई मी माई सेल्फ वाली जिंदगी हो गई है, लेकिन अब तक इंसान जो है उसने इतनी आई मी माई सेल्फ वाली जिंदगी नहीं गुजारी थी. अब तक भी जो है वो माशरा, एक दूसरे के साथ तआवुन, एक दूसरे के साथ जो है वो रहना, ये एक बहुत अहम जिंदगी की जो है वो रियालिटी होती थी. तो ऐसे में तो फिर किसी को कहीं से उखाड़ कर कहीं पर लगा देना, ये खुद उस इंसान के लिए भी एक बहुत बड़ा एडजस्टमेंट जो है वो होता था. और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे कभी भी नहीं जो है वो एनकरेज किया. तो इमेजिन करें आप के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत फरमाई होगी, सो इट वाज नॉट लाइक हाउ वी विल प्रोबेबली डू हिजरा इन आवर टाइम्स, कि हम जब एक जगह को छोड़ के दूसरी जगह जाते हैं तो शायद हमारे यहाँ बहुत ज्यादा खुशी के तौर पर लोग जो है एक जगह से दूसरी जगह रेलोकेट होते हैं कंट्री को छोड़ते हुए, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो माशरत है, की जो सोसाइटी है, उसमें जब आप अटैचमेंट्स देख रहे हैं लोगों का, तो हमें पता चलता है कि उनके लिए बहुत ही मुश्किल सफर सफर इन टर्म्स ऑफ नॉट जस्ट द फिजिकल प्रॉब्लम्स दैट समबडी वुड एनकाउंटर ड्यूरिंग जर्नीज, बट वो एक बहुत ही नाजुक और मुश्किल मरहला हुआ करता था. तो ये थी कुछ चीजें जो हम इस आमुल हुज्न के तहत पढ़ते हैं. अब हम आते हैं यसरिब पर, कुछ यसरिब का भी जिक्र सुन लें. यसरिब जो है वो दरअसल क्या है, एक एक ओएसिस है, नखलिस्तान है. अब जाहिर सी बात है जहाँ पानी होगा वहां एग्रीकल्चर होगा. अब जहाँ एग्रीकल्चर होता है वहां पे ज्यादातर मैट्रिलिनियन सोसाइटी होती है, पेट्रियार्की नहीं होती. तो सोशल साइंसेस में जो है ये एक उसकी एक फाइंडिंग है, उसकी एक रिसर्च है कि एग्रेरियन सोसाइटी में चूंकि औरत भी जो है वो माश में उतनी ही शामिल होती है
जितना एक मर्द शामिल होता है। इसी वजह से जो है फिर जहाँ एग्रेरियन सोसाइटी होती है वहां पर आमतौर पर पेट्रियार्की नहीं होती, और या समटाइम्स मैट्रीलिनियल जो है वो सेटअप होता है। और यसरिब जो है वो तो मशहूर भी इसीलिए था कि वो जो है एक एक ऐसे जैसे आप कहेंगे कि एक एक अरब लेडी थी, उनके नाम से जो है ये कम्युनिटी जो है वो मशहूर थी कि ओस और खजरज जो है एक कॉमन एंसेस्टर से आए थे, ओस एंड खजरज सिस्टर्स ऑफ कीला। यस दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट यू नो के मैट्रिलिनियन या पेट्रियार्की जनरली वहीं पर फ्लरिश होती है और वही सारी सोसाइटी फ्लरिश करती हैं। पेट्रियार्की टेंडेंसीज जहाँ पर मर्द जो है वो सोल जिनके पास पावर और रखता है, इट्स ऑल अबाउट पावर यू नो एट द एंड ऑफ इट व्हेन यू सी। और मक्का जो है वो यसरिब से बहुत सारे जैसे हम कहेंगे कि महाज पर बहुत अलग था। मक्का जो है वो तो सब पेट्रियार्कल सोसाइटी, इतनी ज्यादा वहां पर पेट्रियार्की थी कि जाहिर सी बात है कि वहां पर जो माश है, जो इकोनॉमी है, वो पूरी तरह से डिपेंड करती है ट्रेड पर, कैरवन ट्रेड्स पर, या आप कितने पावरफुल हैं और आप कैसे लड़ सकते हैं और आप कैसे अपनी ताकत जो है उसको असर्ट कर सकते हैं। इस सारी एक्टिविटी में जो है सिर्फ मर्द ही काम आते हैं। औरत तो यहाँ पर एक लाइबिलिटी बन जाती है ना कि औरत को संभालना पड़ता है, औरत कोई कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर सकती है वहाँ। तो फिर जो है उसकी पोजिशन बहुत ही जैसे आप कहेंगे कि पस्त होने लगती है। और मक्का जो है वहां पर पेट्रियार्की इतनी थी कि उन्हें हर हाल में बेटे चाहिए होते थे, हर हाल में। अब उसके लिए फिर वो जैसे आप कहेंगे कि जितनी शादियां कर सकते हैं करते थे। उनके यहाँ पे अज़दवाज की तादाद, वो तो इस्लाम ने आकर 4 की रोक लगाई है, वरना अगर आप उनकी तारीख देखें, अगर आप अबू तालिब की भी तारीख देखें तो उनकी शायद 12-13 बीवियां थी, लाइक यू सी। तो देयर मेनी वाइव्स दैट दे की दिस टू कीप। फिर ये जो फीचर हम पढ़ते हैं ना कि अपने बच्चों को जो है फॉस्टर करने के लिए और दूध पिलाने के लिए दाइयों के पास भेज देते थे, वो इसीलिए कि एरिस्टोक्रेसी जो है वो औरत उसमें जो है वो एक बेटे देने के लिए है। सो अगर वो फीड कर रही है बेबी को तो वो शी इज नॉट अवेलेबल यू नो फॉर प्रोड्यूसिंग द अनदर सन। So that's why, hence, you know, the infants should be given, you know, to foster mothers. So ये भी एक reason था कि क्यों मक्का वाले जो है अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए दूसरों के वहाँ भेज दिया करते थे। Because the sole purpose why a woman was there, हाँ सिस्टीन जरूर, वो ये था कि ज्यादा से ज्यादा बेटे जो है वो produce करना है। पर उसके मुकाबले में जब हम यसरिब में आते हैं तो यहाँ पर एक मैट्रिलिनियन जो है, और दे वर कॉल्ड एज द चिल्ड्रन ऑफ कीला, यानी यू नो जो यानी एक औरत ही के नाम से इनका मशहूर था। फिर मैंने आपको सलमा के बारे में भी बताया है, यू नो सलमा जो हाशिम की वाइफ थी, तो उन्होंने निकाह ही हाशिम से इस शर्त पे किया था कि मैं अपना घर छोड़ के नहीं जाऊंगी, आप मुझे मक्का आने के लिए नहीं बोलेंगे, और ना सिर्फ मैं बल्कि मेरी जितनी भी औलादें होंगी वो भी मेरे पास ही रहेंगे। I'm not going to give them to, you know, ससुराल या to ददिहा। और हाशिम जो है, okay, सलमा जो है she belong to यथरिब, और ये जो है इनकी शादी किससे हुई है, हाशिम से हुई है, और इन दोनों के बेटे हैं अब्दुल मुत्तलिब कीला। अच्छा, okay, the children of कीला, ये जो है अगर मुझे उर्दू में अगर लिखना पड़े तो ये है बनी अल लगता है, लेकिन ये कीला, ये लाम है, और एक जगह जो है हाँ कीला ही है, द चिल्ड्रन ऑफ कीला। तो इस तरह से एक मैट्रिलिनियन जो है वो सोसाइटी थी, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम देख रहे हैं, लाइक यू नो नॉट जस्ट एट द टाइम ऑफ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम
और यहाँ पर जो है ओस और खजरज दो प्रोमिनेंट ट्राइब्स हैं। अब ऑल्दो ये अरब्स हैं और ये इनकी सुप्रीमेसी होनी चाहिए थी, बट आयरॉनिकली जो है ये एक सबऑर्डिनेशन की पोजीशन में आ गए हैं, इसलिए कि यहाँ पर 20 से ज्यादा जो है जूश कॉलोनीज हैं, मोर देन 20। पर ज्यादा प्रोमिनेंट तीन है जिनके बारे में हम पढ़ते हैं, एक है कैनोका, एक है बनू नजीर और तीसरे हैं कुरैजा। ठीक, अब जो ज्यादा फर्टाइल जगहें हैं वो बनू नजीर और कुरैजा के पास है। इसी तरह खैबर में भी जो है बहुत ज्यादा एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में जो है यहूदी बहुत आगे हैं, उनके पास इक्विपमेंट्स हैं, उनके पास तरीके हैं और उन्होंने उसमें बहुत तरक्की हासिल की है, और ज्यादा और जाहिर सी बात है तरक्की हासिल की है तो प्रॉफिट भी ज्यादा है, पैसा भी ज्यादा है। कैनुका के पास बहुत फर्टाइल लैंड नहीं था मदीना का, पर मार्केट्स जो है वो कैनुका के पास थी, और कैनुका जो है वो डाउनटाउन मदीना में है, और सिंस दे वर नॉट एग्रेरियन, आई मीन एग्रीकल्चर इतना नहीं था इनके पास, लेकिन दे वर स्किल्ड क्राफ्ट्समैन, तलवारें बनाना और ढाल बनाना, यानी जो उस वक्त जंग में काम आने, जैसे आज सारी जो एमिनेशन और सारी जो ये सप्लाई करते हैं हमें, यू नो इक्विपमेंट्स, इक्विपमेंट से ज्यादा हम क्या कहते हैं उसको, यू नो हथियार, वो भी आज पूरे जूस ही बनाते हैं ना यूएस में, तो ये एक जमाने से ये सैकड़ों बरसों से ये करते आ रहे हैं, यू नो यहूदियों के खून में कहीं ये तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब वेपन, यस जज़ाकअल्लाह, यस वेपन्स जो है वो पूरी मार्केट आज भी जो है इनके कब्जे में है, एंड दे एक्चुअली क्रिएट सो मेनी रिपल्स, यू नो इवन द मोस्ट पावरफुल स्टेट ऑफ आवर टाइम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, उनकी डेमोक्रेसी और उनके इलेक्शन को बनाने बिगाड़ने में उनका कितना कंट्रीब्यूशन रहता है। तो बहरहाल ये यहूदी जो है एक जमाने से करते आ रहे हैं, तो कैनुका जो थे मार्केट उनका था डाउनटाउन में मदीना में, और ये स्किल्ड क्राफ्ट्समैन थे, मेटल का काम करते थे, तलवारें बनाना, ढालें बनाना जो है ये सब इनके इनके पास था, तो ये और ये मनी लेंडर्स थे राइट फ्रॉम दैट टाइम, यू नो वो मनी लेंडिंग का काम करते हैं, और आज भी हमारे जमाने में सारे बड़े बड़े बैंक जो हैं वो इन्हीं के कब्जे में है, तो ये काम जो है ये सैकड़ों बरसों से करते आ रहे हैं। सो बहरहाल तो फिर ओस और खजरज जो अरब ट्राइब्स हैं वो कैसे यू नो सबऑर्डिनेशन में आ गए, उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि ज्यादा पैसा यहूदियों के पास था, मनी लेंडिंग कम्युनिटी थी, तो इनको पैसे देते तो थे पर सूद भी बहुत ज्यादा लेते थे, और उनके डाउनफॉल या उनकी सबऑर्डिनेशन की एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि इनके आपस में इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं था, ये आपस में लड़ा करते थे और इतना लड़ा करते थे कि इसने जो है इनकी स्टेबिलिटी को जो है वो पूरी तरह से खत्म कर दिया था। अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि जो जूश ट्राइब थी, आई जस्ट मेक अ चार्ट यू नो कि ओके, लेकिन हमारे पास वक्त खत्म हो रहा है, मैं सिर्फ इसका जिक्र कर देती हूँ, प्रोबेबली विल विल डू द चार्ट नेक्स्ट टाइम, यू नो कि किस तरह से इन्होंने ये तीन इनके ट्राइब थे कैनुका और बनू नजीर एंड कुरैजा, इन्होंने जो है कैसे अलग अलग अलायंसेस कर रखे थे ना ओस और खजरज के साथ, और इनके बीच में जो लड़ाइयाँ होती थी उनको कैसे जो है उसमें वेपन्स भी प्रोवाइड करते थे, पैसा भी प्रोवाइड करते थे कि आप आपस में लड़ा करें, आई मीन सो सिमिलर टू व्हाट वी रीड नाउ यू नो इन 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 टुडेज टाइम, कि कैसे इतनी गरीब गरीब कंट्रीज होती हैं लेकिन लड़ने के वक्त सारे वेपन्स आ जाते हैं ना उनके पास, तो कोई सप्लाई करता है। बहरहाल ये सिचुएशन जो है वो हमें यसरिब में दिखाई देती है। अब मसला ये है कि ओस एंड खजरज आर रियलाइजिंग दैट देयर इज अ प्रॉब्लम एंड वी नीड टू सॉल्व, हम कभी जो है इन लोगों के क्लचेस से जो है वो बाहर नहीं निकल सकेंगे अगर हम जो है यूनानिमस नहीं हो जाए, पर वो आपस में यूनानिमस नहीं हो पा रहे हैं, सो इनकी जो फितरी जिसे आप कहेंगे कि इनकी नजर पड़ती है वो है कुरैश पर। कुरैश पे क्यों? क्योंकि कुरैश बाय द वेरी वर्च्यू ऑफ बीइंग द कस्टोडियन ऑफ काबा आर लुक्ड अपॉन एज
having some kind of a special status, you know, in peninsula of Arabia. तो और ये जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरब जो है वो कुरैश के अलावा किसी और में से लीडर तस्लीम नहीं करेंगे, नऊज़ुबिल्लाह, ऐसा नहीं था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक पर्टिकुलर ट्राइब को जो है ऊंचा कर रहे थे दूसरे पर, वो एक हकीकत थी उस सोसाइटी की कि अगर वो किसी को बिला शक के गहरे किसी को लीडर तस्लीम करते तो वो सिर्फ और सिर्फ कुरैशी में से करते। इसीलिए ऑल्दो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त अंसार जो है सबसे पहले पहुंचे थे लीडर सिलेक्ट करने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, लेकिन जब उनके सामने ये बात रखी गई तो उन्होंने एक एक जरा सी भी रेजिस्टेंस जो है वो नहीं दिखाया और कहा कि हाँ बिल्कुल सही है। और आपसे सल्लम का फरमान को सुनने के बाद तो फिर वो वहीं पर ही जो है वो पूरा डिस्कशन खत्म हो गया, एंड इट वाज अबू बकर सिद्दीक रदिल्लाहु वाज कॉन्फर्ड विद द खिलाफा। तो ये जो पोजीशन है कुरैश की वो इतनी प्रोमिनेंट है कि नॉट जस्ट At the time of Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam, even before Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam, people look up to Quraysh, you know, and all the matters of dispute, ke unko jo thalis banaye, unko hakam banaye, unko authority banaye. So Aus and Khazraj are turned towards the Quraysh to look for some kind of help to resolve these wars, jo unko andar se bahut hi khokhla kar rahi hain, aur ye khokhlapan jo hai जो दूसरे जूश ट्राइब हैं उन्हें उनके ऊपर जो है एक एक अपर हैंड जो है वो दे रहा है। सो आई थिंक वी एंड हियर, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक जो है हम ये औस और खजरज की थोड़ी और तफसीलात देखेंगे कि वो कौन कौन से औस और खजरज में क्लैंस हैं और किसकी किसके साथ दोस्तियां हैं और किसने किसके साथ हाथ मिलाया हुआ है कैनका बनु नज़ीर और कुरैज़ा में से, और फिर इंशाल्लाह ताला मोस्ट प्रोबेबली विल स्टार्ट विद इसरा वल मेराज, अ वेरी वेरी फिनोमिनल एक्सपीरियंस, अ फिनोमिनल एपिसोड इन सीरतुन नबवी जिसके बहुत बेशुमार सिग्निफिकेंट जो है जैसे आप कहेंगे कि असरात हैं, और इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इंसिडेंट फ्रॉम द सीरा अल इसरा वल मेराज। तो इंशाल्लाह ताला विद दिस वी कम टू एन एंड फॉर टुडेज लेक्चर। इंशाल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक को पढ़ने वाला, समझने वाला और उसके ताल्लुक से और मालूमात हासिल करने वाला और उसका इंटरेस्ट इसलिए दे कि हम उसके जरिए से आपसे सल्लम की मोहब्बत को अपने दिल में और शिद्दत के साथ महसूस कर सकें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत, आपसे सल्लम की तकरीम, आपसे सल्लम की तौकीर और आपसे सल्लम से मोहब्बत में जो है हमारे दिल में इजाफा हो। और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिलेशनशिप हो मेरा हम सब का हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और ये हमारी जिंदगी की एक ऐसी रियलिटी हो कि जिसकी गवाही हमारी सीरत से, हमारे किरदार से, हमारी जिंदगियों से हो, और वो एक ऐसी गवाही हो कि जिसको इंशाल्लाह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी एक्नॉलेज करें, क़यामत के दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें रिकग्नाइज कर लें अपने उम्मती के तौर पर, और अल्लाह ताला हमें और हमारी ज़ुर्रियत को آل محمد میں شامل فرمائیں۔ آمین ثم آمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ و شکرن۔ کسی کا کوئی سوال ہے، کوئی ایڈیشن ہے، کوئی سجیشن ہے؟ وعلیکم السلام۔ نواز قیلہ کے بارے مجھے بتایا نا، وہ میں سن نہیں سکی، وہ ایک بات دہرا دیجیے۔ اچھا ہاں، نہیں میں نے، ہم نے جب سلمہ کا جب ہم ذکر پڑھ رہے تھے تو اس وقت یہ جو چلڈرن آف قیلہ ہیں، جیسے اوس اور خزرج جو اہم ٹرائب ہیں، یہ دراصل آباد ہوئی ہیں جسے آپ کہیں گے کہ مدینہ میں جا کر۔ اب ان کی بھی پوری ہسٹری ہے جو ہم نے دیکھی ہے نا، دا چلڈرن آف قیلہ، کہ کیسے اوس اور خزرج، بیسیکلی جب ہم نے عربز کی ہسٹری پڑھی تھی تو اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ عربوں کو جو ہے تین جسے آپ کہیں گے کہ گروہ میں جو ہے وہ تقسیم کیا جاتا ہے۔ ایک ہے پیرشڈ عربز، پھر ہیں پیور عربز، اور ایک ہے عربائزڈ عربز۔
ये हमने तीन इनकी क्लासिफिकेशन पढ़ी थी। तो औस और खजरज जो है वो दरअसल प्योर अरब्स में आते हैं, औस और खजरज, जबकि कुरैश जो हैं वो कहाँ से आते हैं, वो आते हैं हमारे अरबाइज में। उस जमाने में फिर हमने देखा था कि औस और खजरज प्योर जो हैं वो कैसे हैं, तो हमने ये देखा था कि यमन में की जो दो भाई थे यमन में, कहलान और हिमयार, ठीक है। अब आफ्टर सम टाइम जाहिर सी बात है इनमें भी जो है वो तकसीम हो गई, एंड द हिमयार किक्ड कहलान आउट। तो कहलान जब यमन से निकले हैं तो ये पेनिनसुला ऑफ अरेबिया के अलग अलग जगहों पर जो है वो जाकर आबाद होते हैं। तो कहलान में एक खुज्जा थे, खुज्जा जो है वो मक्का में आके आबाद हो गए।